7.3 हॉर्मोन्स इन एनिमल्स। तो बेसिकली हॉर्मोन्स क्या है? हॉर्मोन्स एक केमिकल कंपाउंड है जो कि जो ग्लैंड्स है उसमें से रिलीज होता है, जैसे कि एड्रेनालिन ग्लैंड है, ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड है। तो इस तरह से हमारे बॉडी में बहुत सारी ग्लैंड्स होती है, तो उसमें से जो हार्मोन सीक्रेट होता है, ठीक है, केमिकल कंपाउंड है, वो रिलीज होता है और वो पूरे बॉडी में जाता है। ठीक है, नर्वस सिस्टम यानी कि जो स्पाइनल कॉर्ड और ब्रेन है और जो नर्वस सिस्टम, तो बेसिकली उसका एक मतलब लिमिटेशन है कि वो हर एक बॉडी के हर एक सेल तक नहीं रीच हो पाता। ठीक है, जहाँ जहाँ तक उसका नेटवर्क है तो वहाँ वहाँ तक ही वो रीच होता है। जबकि हॉर्मोन्स है, केमिकल्स है, ठीक है, तो वो डिफ्यूज हो जाते हैं पूरे बॉडी में, तो वो हर एक जगह पे जाते हैं। ठीक, पहले हम देख लेते हैं कि मेल फीमेल में किस तरह से होता है। तो ये मेल और फीमेल का दिया हुआ है। ठीक है, एंडोक्राइन ग्लैंड्स इन ह्यूमन बींग्स, मेल फीमेल। ठीक है, तो मेल और फीमेल में सब ग्लैंड सेम ही होती है, जस्ट एक टेस्टोस्टेरोन होती है और ओवरी जो कि डिफरेंट होती है। ये जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है वो मेल के लिए है, रिप्रोडक्टिव सिस्टम के लिए, और जो फीमेल के लिए है, ठीक है, ओवरी। ठीक है, इसके बाद बाकी की सब ग्लैंड्स है वो सेम है। ये दोनों सेक्सुअल हार्मोन्स है, टेस्टोस्टेरोन और ओवरी। जो पीनियल ग्लैंड है वो ब्रेन में है, फिर पिट्यूटरी ग्लैंड, हाइपोथैलेमस, ये तीनों ग्लैंड ब्रेन में। जब भी रिक्वायर होता है तब वो हार्मोन रिलीज करते हैं, केमिकल कंपाउंड। थायराइड ग्लैंड नेक में होता है, थायराइड ग्लैंड सेम। पैराथायरॉयड ग्लैंड, थाइमस, उसके बाद है पेनक्रियस, एड्रेनालिन ग्लैंड। ठीक, एड्रेनालिन ग्लैंड का यूज़ क्या है कि वो हमारी बॉडी को प्रिपेयर करता है फाइट और फ्लाइट सिचुएशन में। जबकि कोई डेंजरस सिचुएशन होती है तो वो बेसिकली केमिकल कंपाउंड रिलीज करता है, तो हार्मोन रिलीज होता है और वो पूरे बॉडी में जाता है। वो क्या करता है, वो जो ऑक्सीजन इंटेक है वो बढ़ा देता है, तो कि बॉडी का एनर्जी लेवल हाई हो जाता है। ठीक है, ताकि वो फाइट के लिए प्रिपेयर हो जाए या फ्लाइट के लिए, रन अवे होने के लिए। तो एड्रेनालिन ग्लैंड का ये यूज़ है। ठीक है? बाकी हर एक ग्लैंड अपना अपना फंक्शन करते हैं। ठीक है, तो नर्वस सिस्टम यानी कि जो ब्रेन और स्पाइनल कोड है वो तो कोऑर्डिनेशन और कंट्रोल में वर्क करते ही है। इसके अलावा भी हमारे बॉडी में हॉर्मोन्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्लैंड्स होते हैं, उसमें से हॉर्मोन्स रिलीज होता है जब भी रिक्वायर्ड होता है इस में। ठीक, तो इसका हम स्टडी करते हैं पूरा। हॉर्मोन्स इन एनिमल्स, हाउ आर सच केमिकल और हार्मोनल मीन्स ऑफ इंफॉर्मेशन ट्रांसमिशन यूज इन एनिमल्स। ठीक है, तो हार्मोन एक जगह रिलीज होता है और बाद में वो बॉडी पूरे बॉडी में जाते हैं, तो वो इंफॉर्मेशन ट्रांसमिट करते हैं। What do some animals, for instance squirrels, experience when they are in a scary situation? तो अगर स्क्विरल्स स्कैरी सिचुएशन में है, ठीक है, डेंजरस, तो वो क्या करेगा, वो फाइट करेगी या तो फिर इमीडिएटली वहाँ से रन अवे करेगी। देयर बॉडीज हैव टू प्रिपेयर फॉर आइदर फाइटिंग और रनिंग अवे। बोथ आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड एक्टिविटीज दैट विल यूज अ ग्रेट डील ऑफ एनर्जी इन कंट्रोल वेज। ठीक है, सपोज हम एक डॉग देखते हैं, रास्ते से जा रहे हैं वॉक करते करते, तो एक डॉग देख रहा है और वो बात कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसके अगेंस्ट फाइट करेंगे। ठीक है, या तो हम वहाँ से भाग जाएंगे, रन अवे। अब दोनों सिचुएशन के अंदर हमारे एक एनर्जी रिक्वायर्ड है बॉडी के अंदर। हम भागेंगे तो भी एकदम फास्ट भागेंगे, अगर डॉग के सामने हम लड़ेंगे तो भी एकदम एनर्जी चाहिए बॉडी में, और वो भी कंट्रोल वे में। तो वो फंक्शन कौन निभाता है, एड्रेनालिन ग्लैंड है वो। ठीक, उसमें से हार्मोन रिलीज होता है जो हमारी बॉडी को प्रिपेयर करता है, एनर्जी इंक्रीज कर देता है और बॉडी को प्रिपेयर करता है फाइट सिचुएशन के लिए या तो फ्लाइट यानी कि रनिंग। मैनी डिफरेंट टिश्यूज types will be used and their activities integrated together in this action। ठीक, तो बहुत सारे टिश्यूज इसमें वर्क करेंगे और अपना अपना एक्शन है वो इंटीग्रेट यानी कि समेशन होगा। हाउएवर द टू अल्टरनेट एक्टिविटीज फाइटिंग और रनिंग आर ऑल्सो क्वाइट डिफरेंट। तो फाइट करना यानी कि लड़ना और रनिंग होना यानी कि भाग जाना, तो वो भी थोड़ा डिफरेंट है।
So here is a situation in which some common preparations can be usefully made in the body. ठीक है, तो वो क्या प्रिपरेशन होती है कि बॉडी में ऑक्सीजन इंटेक बढ़ जाता है. दिस प्रिपरेशन शुड आइडियली मेक इट इजियर टू डू आइदर एक्टिविटी इन द नियर फ्यूचर. हाउ वुड दिस बी अचीव? तो हमने डॉग को देखा तो हम रनिंग अवे करेंगे या फिर फाइट करेंगे, तो उसके लिए बॉडी कैसे प्रिपेयर होता है. ठीक है, तो उसमें हार्मोन का वर्क होता है. इफ द बॉडी डिजाइन इन द स्क्विरल rely only on electrical impulses via nerve cells, the range of tissues instructed to prepare for the coming activity would be limited. ठीक है, तो स्क्विरल है उसके अंदर सिर्फ पूरा नर्व सेल्स का ही नेटवर्क होगा, तो जहाँ जहाँ तक नर्व सेल्स रीच होते हैं, ठीक है, वहाँ तक ही होगा प्रिपेयर होगा बॉडी. ठीक, सपोज बॉडी के 50% पार्ट में ही जो नर्व सेल्स है वो रीच हो रहे हैं, तो 50% बॉडी ही प्रिपेयर होगा. जबकि हार्मोन एक केमिकल है, तो वो पूरे बॉडी के हर एक सेल्स में जाएगा, तो 100% पूरे बॉडी को वो प्रिपेयर करेगा. तो ये जो नर्व सेल्स वाले हैं इलेक्ट्रिकल इम्पल्स, वो एक लिमिटेड है. ठीक है. ऑन द अदर हैंड, इफ अ केमिकल सिग्नल वेयर टू बी सेंट एज वेल, इट वो रीच ऑल सेल्स ऑफ द बॉडी एंड प्रोवाइड द वाइड रेंजिंग चेंजेस नीडेड. तो केमिकल्स है तो वो डिफ्यूज होते हैं, इलेक्ट्रिकल इम्पल्स नर्व्स से जाता है. ठीक? तो जो केमिकल डिफ्यूज होता है तो वो पूरे ब्लड और मसल्स में हर एक जगह रीच होता है. ठीक? तो बॉडी को अच्छे से प्रिपेयर करेगा. तो यही है हॉर्मोन्स. हार्मोन यानी कि केमिकल कंपाउंड. दिस इज डन इन मैनी एनिमल्स इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स यूजिंग अ हार्मोन कॉल्ड एड्रेनालिन दैट इज सेक्रेटेड फ्रॉम द एड्रेनालिन ग्लैंड. तो एड्रेनालिन ग्लैंड है जो कि किडनी के ऊपर होती है, दोनों किडनी के ऊपर, तो वो रिलीज करती है एड्रेनालिन हार्मोन. वो बॉडी को इसमें फाइट और फ्लाइट के लिए प्रिपेयर करता है. लुक एट फिगर 7.7 टू लोकेट दिस ग्लैंड्स. ये ग्लैंड्स हम देख लेते हैं. तो एड्रेनालिन ग्लैंड्स है यहाँ पे दोनों किडनी के साइड में. ठीक है, adrenaline is secreted directly into the blood and carried to different parts of the body. ठीक है, तो एड्रेनालिन डायरेक्टली ब्लड में रिलीज होता है और ब्लड के थ्रू पूरे बॉडी में जाता है. द टारगेट ऑर्गन्स और द स्पेसिफिक टिश्यूज ऑन विच इट एक्ट्स इंक्लूड द हार्ट. ठीक, तो जो ब्लड है वो हार्ट से ही पंप होता है, तो वो हार्ट में भी, हार्ट से पूरे बॉडी में रिलीज हो, पूरे बॉडी में जाएगा. ये जो एड्रेनालिन है हार्मोन, जो केमिकल कंपाउंड रिलीज हुआ, तो वो पूरी बॉडी में जाएगा. एज अ रिजल्ट द हार्ट बीट्स फास्टर इन ऑर्डर टू सप्लाई मोर ऑक्सीजन टू आवर मसल्स. तो बेसिकली ये हार्मोन रिलीज हुआ एड्रेनालिन, तो उससे क्या होगा कि हमारा जो ब्लड है उसमें ऑक्सीजन सप्लाई इनटेक बढ़ जाएगा, तो उससे हार्ट बीट फास्ट हो जाएंगे. जब भी हमने देखा होगा कोई डेंजरस सिचुएशन होती है, ठीक है, जहाँ पे हमें फाइट करना होगा या फ्लाइट करना होता है, जैसे कि हमने किसी डॉग को बार्क करते हुए देखा, तो हमारी हार्ट बीट बढ़ जाते हैं. तो हार्ट बीट इसी रीज़न से बढ़ जाता है कि एड्रेनालिन ग्लैंड में से एड्रेनालिन रिलीज होता है और वो ऑक्सीजन का सप्लाई बढ़ा देता है. ठीक है, द ब्लड टू द डाइजेस्टिव सिस्टम एंड स्किन इज रिड्यूस्ड ड्यू टू कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल्स अराउंड स्मॉल आर्टरीज इन दिस ऑर्गन्स. ठीक, तो ये जो ब्लड फ्लो है हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम यानी कि स्टमच और वहाँ पे और स्किन, तो वहाँ पे वो रिड्यूस हो जाता है. ठीक है, ताकि वो जो ऑक्सीजन है वो पूरे मसल्स को मिले. ठीक, दिस डाइवर्ट्स द ब्लड टू अवर मसल्स. तो पूरा ब्लड है, ठीक है, तो हमारा ये बॉडी है, तो यहाँ पे स्किन है, उसके नीचे मसल्स है, तो स्किन में जो ब्लड का फ्लो है वो रिड्यूस हो जाता है. तो जो नीचे के जो मसल्स है उसको जो ब्लड इनटेक है, ऑक्सीजन है, वो बढ़ जाता है. The breathing rate also increases because of the contraction of the diaphragm and the rib muscle. तो diaphragm यानी कि हमारे लंग्स में होता है, तो breathing rate increase हो जाता है, ऑक्सीजन इंटेक बढ़ जाता है. All this responses together enable the animal body to ready to deal with the situation. यानी कि जो डेंजरस सिचुएशन है उसके सामने लड़ने के लिए प्रिपेयर कर दिया. Such animal hormones are part of the endocrine system which constitutes a second way of control and coordination in our body.